अस्सलाम वालेकुम की है मैंने उधर और अभी आ गया मैं किचन में। असल में मैं यहाँ पे आया हूँ यार, मैं अपने लिए ना ब्लैक कॉफ़ी बनाने लगा हूँ और वाइफू मैडम ने फरमाइश की है कि मुझे भी कॉफ़ी पीनी है और मुझे कोल्ड कॉफ़ी पीनी है। तो मैं उसके लिए जनाब जो है कोल्ड कॉफ़ी बना रहा हूँ अपने लिए ब्लैक कॉफ़ी। ये देखें जी, ये उसकी कोल्ड कॉफ़ी और ये मेरी ब्लैक कॉफ़ी। इसके अंदर चीनी डाल के इसको अच्छे तरीके से घोल के और फिर उसके बाद इसके अंदर जो है ना ये थोड़ी सी हम डालेंगे कॉफ़ी। ये ऐसे, ये देखिए जी, थोड़ी सी हम डालेंगे ऐसे काफ़ी, क्योंकि मैंने अपनी भी ब्लैक कॉफ़ी भी बनानी है तो इसलिए जो है ना मैं इसके अंदर थोड़ी सी जो है ना ये कोल्ड कॉफ़ी डाल रहा हूँ कि टेस्ट बन जाए। ज़्यादा भी नहीं आने पीनी है ही, क्योंकि फिर हाँ समझिए ना, ज़्यादा उससे पी नहीं जानी। कोल्ड कॉफ़ी है, चाहे वो ब्लैक है या गोल्ड है, ज़्यादा उससे पी भी नहीं जानी। उसको मैंने कहा ना कि ये पी, तो उन्हें कहना मेरे को नहीं पीती जाती है, एनजी ये वो। ये मेरी फुल रोस्टेड ब्लैक कॉफ़ी तैयार है। बस मैंने इसके अंदर थोड़ा सा जो है ना पानी ऐड करना है, ठीक है ना। ये जनाब इसकी होगी ब्लैक और ये होगी मेरी वाइट। अब मैं इसके अंदर अपना जो है ना ये जी, लो यार, ये मेरी होगी ब्लैक कॉफ़ी। चलो जी, ये दोनों कॉफ़ियाँ तैयार होंगी। सोनिया, चलो जी, अब ये वाइट कॉफ़ी भी बन गई तो ब्लैक भी बन गई, दोनों बन गई, ठीक है ना। अब इनको जो है ना जाके एक उसको देते हैं। चलो जी, अपना काम हो गया, बाहर में जाए जनता। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल, वेलकम टू अनदर व्लॉग। क्या हाल है सबका? ठीक ठाक है? आज अब शुरू करते हैं व्लॉग को। So back to what I was saying. Could be us. अभी मजा आएगा ना भिड़ो। लो जी, बन गया रंग। कलर ही नहीं सही आया, मुझे तो बताते भला। यार बन गया रंग, सही है। ऐसी बनती है ये कोल्ड कॉफी, बनती है नहीं और कैसी? ऐसी नहीं बनती, ऐसी होती है। चीनी चीनी दोती दूध ते बस बोती बुध। हाँ ये कोल्ड कॉफी ऐसी होती है और ब्लैक कॉफी भी, ये कड़ी कॉफी होती है, कड़ी है। उसको ले आओ पहले। किसको? यार लैन ना सब्र कर ले, 5 मिनट ही होते हैं। 4:30 ले जाना, 5:15 हो गए हैं। एक बुक का सीधे सबक मिला। तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि 4:30 का बोला, और मैं 4:30 ही ले आता उसको। 10 की आपकी कुछ नहीं है तो बाद च मेरे तो बन गई। कल मैं 3 बजे घंटे अद्धे घंटे च ले आना वापस है। चलो ठीक है, तोल है तोल है तोल है। लो जी दोस्तों, हमारी फातिमा मैडम आ गई है। अच्छा जी, एक ही दिन जाना है आज। लो जी, मैडम को छुट्टियां स्टार्ट हो गई हैं कल से, समर वेकेशन छुट्टियां स्टार्ट। मैडम टा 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 करेगी। चलो, उन्होंने बड़ा मैनू तंग करना जे दोस्तों, इन्हें मैनू बड़ा तंग करना जे, मेरा बड़ा सिर खाना है इस कुड़ी ने। हाय हाय, वो देखो चेल आ गई है, चेल मानू चेल आ गई है। चेल की चिट्टियाँ हो गई हैं। आधर अंदर इसका बैंड बजाएं। आजा, आइए जी। नुमान और फातिमा और वाइफा हम तीनों जो है ना जा रहे हैं बाहर, चारों बाहर जा रहे हैं ज़रा घूमने फिरने। हम लोगों ने कहा चलो ज़रा आओ थोड़ा सा ज़रा जो है ना, हाय हाय एसी की आवाज़ नहीं आती, मैं की हो गया। तो अभी ज़रा चलते हैं, ज़रा तोतों के लिए पिंजरा लेके आना, वो पिंजरा ले आए और उसके बाद फिर ज़रा थोड़ा सा घूम फिर आए। फातिमा मैडम तो हो जी नी। चलो आइए जी, चलिए जाके तो ज़रा थोड़ा सा घूम फिर के आए और फिर
लेके आए। जाओ मामा को लेके आओ। गंदा बच्चा। मेन बाजार में इधर से हम एक दो दुकान से ना पिंजरे का रेट लेते हैं और पिंजरे का रेट लेके ना पिंजरा लेते हैं। वो देखो जनाब किन्ने किन्ने खूबसूरत पिंजरे लगे हैं। फातिमा पागल हुई है। वो देखो यार कितने कितने खूबसूरत पिंजरे लगे हैं। उन वेखो इन्होंने केड़ा पसंद आता पिंजरा तो असी केड़ा लेने हैं। आ जाओ। कौन से वाले लेने हैं? ये वाइट वाले कट ही कर लेगा नहीं आए करना। वो देखो रो रहे हैं यार, ये सारे रो रहे हैं। वो देखो आइस खराब है इनकी, हैंडी नहीं लगाना। वाह जी वाह। ये पिंजरा हमने लिया है तोतों के लिए और ये एक पिंजरा फातिमा के लिए लेने लगे हैं। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हमने भी एक पिंजरा ले ही लिया फाइनली और अभी हम जा रहे हैं। अनारकली घर को चली, चली रे चली वही घर को चली। अनारकली घर को चली, चली रे चली वही घर को चली। नहीं फुल नेर को के रात हो गई ना। ए ठहर जो। और ये जनाब मैंने जो है ना पिंजरे में ये देखे जी, ये इनका कमरा बना दिया हमने घर में। ये इनका कमरा बन गया। ये इधर दोनों रहेंगे। वो उनकी दवाई मेडिसन जो कि चौक होता है, ये बाजरा पानी वाला और दूसरा ओए फातिमा पागल हो गई जी। फातिमा अच्छा एक मिनट बेटा, तू बाजरे में ना पानी डाल देना फिर वो खाती नहीं है बाजरा। हेलो लो जी, ये है जी फातिमा के चिड़िया, फातिमा की चिड़िया डालो। हाँ इसके अंदर जो है ना इधर बाजरा डाल दो। चलो ये अभी हमारी फातिमा जो है ना डालने लगी। ध्यान से हाँ चलो शाबाश। बस इतना ही जाना है, बंद करो इसको। हाय हाय चलो जी पानी दो, पानी मैं डालती हूँ। पानी डालो ना उसके अंदर। बतलाओ ना। ये लो थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं। ये लो हाँ ततलाशा डालो। बस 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 ज़्यादा हो गया। चलो चल मैंने पकड़ा हुआ है, तू डाल। शाबाश। खुद ही बंद हो यार, वो पानी गिर जाएगा उसके ऊपर। चलो ला जी, ये चिड़ियों का घर आ गया, चौक आ गया, अली केज। और ये जनाब ये चिड़ियों का घर, बाजरा सारा कुछ। वो दवाई है उनकी, चौक नहीं वो दवाई होती है। वाह जी वाह क्या बात है जी। वाह पलटाओ। वाह नाइस ब्यूटीफुल। फातिमा पागल है ये। चलो अब इसको खोलो, मेरा मानो की टक्कर जो यही खोलो इसको। ये चारकोल है, ब्राउन कलर है, रेड कलर नहीं आया। ये वाह इतना गंदा कलर नहीं, मैं रेड कलर मंगया थी। ओपन करो। मैं दो वाइटा कर ओए वाइट दो भेजिया ये चूड़ी है। खोल। ऐ की गल दो वाइट क्यों भेजिया ने? वाइट भी मैं दो मैं रेड कलर मंगया थी। हाँ कोमल खोल दो। चलो खोल गया। पीछे हो जाओ एक मिनट, मुझे दिखाने तो दो फ्रेंड्स को। वाह ये भी है, ब्यूटीफुल। ये भी है। एमा तो 6 आईया ने बख्तियार, 5 नहीं आई। रबर भी है, शार्पनर भी है। हाँ दो गलती से आ गई है वो वाइट। चलो जी 6 आईया लगा लो। आइए जी लो भाई दोस्तों, खाना शाना भी हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, डन डना डन। और अभी हम लोग करने गए रेस्टी वेस्टी मेस्टी वेस्टी ते नस्टी वेस्टी, ठीक है ना। तो अभी असल में ना खाना आज में ना करेले बनाए हुए थे वाइफ ने मेरी। उन्हें करेले बनाए सन अपने हाथ दे, सड़े करेले कड़वे करेले उन्हें बनाए सन।
वो आ गया जी करेला। वाह भाई कड़वे बन गए सन। हाँ तो वो करेले फिर बस मैं पता नहीं, मुझे नहीं पता मैं किंज खाते नहीं, लेकिन चलो खा के ना ਮੈਨੂੰ ਵੀ आ ਨਹੀਂ गए ਪਤਾ ਕੀ ਖਾਦੇ ਬਸ और आ गए और आ गए और आ गए ना जड़ा ना असी रेस्ट करने लगे हैं। तो आज मैं करूंगा ब्लॉग जल्दी से एंड। ब्लॉग को ना मैं यहाँ पे एंड कर रहा हूँ। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको ऑल पर क्लिक करें, ठीक है ना। तो कल मिलेंगे आपसे नए ब्लॉग में। और कल फातिमा ने स्कूल जाना है, कल फातिमा का लास्ट डे होगा, उसके बाद फिर फातिमा की छुट्टियाँ शुरू हो जाएंगी, फिर बड़ा मजा आएगा, है ना फातिमा? बताओ ज़रा फ्रेंड्स को। हाँ कल सब फ्रेंड्स को जाके बाय बाय करके आना है। मानू आप भी बाय बाय कर दो। बाय बाय फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज। कल मिलेंगे नए ब्लॉग में।